Hi friends, today I have the honor of introducing to you Dr. Mayur Sonawane, and he has passed FMGE June 2021 with flying colors. He's a proud Damsonian and we are very, very proud of his journey. And I'm sure, you know, Mayur will tell us in detail that how he is feeling right now and how he was feeling when he saw his result. You know, when you see your result, ek bar result dekh ke ek bar kaisa feeling aata hai, Mayur, bataye hame. Sir, I'm so happy. My parents are also so happy. They are proud of me. Feeling so much happy. I'm so excited for my internship also. Great. And ये जो अभी victory है ये I think आपसे भी ज़्यादा parents के लिए और भी ज़्यादा मुझे लगता है value रखती है. Do you want to add something here? मेरे parents ने भी मुझे बहुत support किया. उनका भी सपोर्ट रहा. उन्होंने मुझे बहुत एंकरेज किया. उन्होंने मुझे इतना पढ़ाया, बाहर भेजा. उनका भी बहुत सपोर्ट रहा मुझे. यस सर. And I think, you know, in this entire journey, when you are studying abroad, the entire of the 5 years, your parents are always, you know, thinking because they meet relatives, they meet unknown people. Somebody will say, "Arey, MCIE, the passing rate last year was not good." So much pressure is there. And I think once this exam passes, you know, I think everybody who's listening to us today and is, you know, is studying abroad, you have to work hard to reach to the stage where you can see your parents smile. I think it's very important. I think the happiness that you give to your parents by passing this exam is unparalleled. Yes. So Mayur, tell us about, now that you are on the other side, you have passed this exam. What was your, you know, expectations when you went to give the exam, and now when you were giving the exam and when you came back, now that you passed, what is the comparison? Aisa laga ki bahut zyada hype tha, but the paper was not that difficult. Matlab, do you have that, you know, any kind of analysis? Yes sir, difficult level to tha vaise, par vaise bhi difficult nahi tha. Sochna pad raha tha. Clinical vaginette the isliye. और क्वेश्चन वैसे पहले जैसे पहले एग्जाम होते थे उसमें क्वेश्चन वन लाइनर्स वगैरह होते थे, बट अभी इस टाइम नेक्स्ट का ये आ रहा है, नेक्स्ट एग्जाम का पूरा. तो उस हिसाब से ये क्वेश्चंस तो थोड़ा डिफिकल्ट लेवल था, पर इजी भी था ऐसे ही. Do you think they are gradually making changes in every FMG exam to make it slightly more and more clinical and ultimately make bring it in line with the next, which is now expected to happen in 2023 and replace MCI screening? Yes sir, वैसे तो questions उसके हिसाब से ही थे कि people's students are preparing for next for that level, so we have to prepare for like clinical vaginettes also image based questions and deep study also for revising the more notes. How was your experience with the DAMS? I'm sure you were a crash course student on our eMedicos. Yes. App. How was your experience? Experience was good. I'm very happy. I'm thankful to all teachers, all DAMSians. I am very lucky for your teaching. Very nice notes, very also nice. Revision is most important for crack the FMG exam, because now the pattern is changed for next level, so we have to study deeply. अच्छा, इस जर्नी में जब हम अपने पूरे पूरे 5 साल की जर्नी को वापस सोचते हैं, कई बार ऐसा हुआ होगा कि यू नो देयर वुड बी एरियाज ऑफ सेल्फ डाउट कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा, या कभी लगा होगा होगा कोई सीनियर ऐसा मिला जिसका नहीं हुआ, कभी ऐसा लगा डिप आ गया यार नहीं हो पाएगा. कैसे मैनेज किया, माइंडसेट कैसे मैनेज किया पूरा? सर वैसे तो पढ़ते हैं तो हो जाता है पास, ऐसे नहीं है कि नहीं होता है. हमारे ऊपर है हम कितना पढ़ सकते, हम कितना डीप से पढ़ते वगैरह, अंडरस्टैंड करते चीजों को, वो मैटर करता है. अपने अपने ऊपर है हम कितना पढ़ाई करते कर रहे वगैरह. अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ये बहुत अच्छा यस आपने पॉइंट रखा कि कई बार बच्चे सोचते हैं कि आखिर में हम आएंगे और 2 महीने 3 महीने में बहुत सारा एमसीक्यू कर लेंगे और सब हो जाएगा. उससे एग्जाम में हल्का भी ट्विस्ट आता है, जैसा आज हम एग्जाम में देखते हैं क्लिनिकल विनियट स्टाइल से क्वेश्चन आता है, तो अगर हमने उसको रटा हुआ होगा तो हम नहीं कर पाएंगे, लेकिन हमने अगर समझा होगा तो कर पाएंगे, है ना? तो मयूर, इस बारे में थोड़ा गाइड करो, जो भी फ्यूचर एस्पिरेंट्स हैं उनको आप क्या मैसेज देना चाहते हो
जिन्होंने अभी एमसीए लिखना है और फिर अगले सालों में जिन्होंने नेक्स्ट लिखना है। मैं यही बोलूंगा कि नोट्स का रिवीजन बहुत इम्पोर्टेंट है, नोट्स बनाना चाहिए और उसका बार बार रिवीजन बहुत इम्पोर्टेंट है। और अल्सो हमें क्लिनिक मतलब एमसीक्यू का प्रैक्टिस भी इम्पोर्टेंट है उसकी। यस, और इमेज बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह, इमेजेस अल्सो इज इम्पोर्टेंट फॉर सिक्सटी दैट। फोर्टी एक मैं हमेशा मेरे हर वीडियो में कहता हूँ कि एक 60-40 का रेशियो रखना चाहिए कि अपने स्टडी टाइम का अगर आप दिन में सपोज 4 घंटे पढ़ रहे हैं तो 60% आपका कॉन्सेप्ट नोट्स बनाने में समझने में जाना चाहिए, 40% आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस में भी करना यस, चाहिए। एमसीक्यू आल्सो इज इम्पोर्टेंट टू स्टडी एंड आल्सो आई प्रिपेयर फॉर प्रीवियस ईयर्स पेपर्स आल्सो। आई उससे भी मैंने ये फायदा, किया उससे भी था, फायदा मेरे हुआ उससे भी प्रीवियस ईयर फायदा से, हुआ बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल क्योंकि ठीक। सम क्वेश्चंस वैसे आते हैं, सिर्फ पैटर्न चेंज होता है क्वेश्चंस का, बाकी सब कुछ सेम होता है वैसे। तो प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी इम्पोर्टेंट है जो हम करते हाँ हैं, जी बिल्कुल वो ठीक भी बात करना है, चाहिए मतलब। बिल्कुल ठीक बात है। यस और बच्चे आप, मैं आप पेरेंट्स हैं आसपास तो उनको भी एक बार हम कॉन्ग्रेचुलेशंस कह दें। ओके सर, वेट आई विल कॉल। सो हमने ये देखा है कि एमसीआई स्क्रीनिंग या एफएमजी एग्जाम जो है ये एक ऐसा एग्जाम है जहाँ काफी प्रेशर रहता है पहले हमारे ऊपर कि एग्जाम में क्या होगा, पिछली बार रिजल्ट कैसा गया, इस बार 25% रिजल्ट गया है। बट आई वॉन्ट टू यूज दिस अपॉर्चुनिटी टू टेल ऑल दी फ्यूचर फॉरन मेडिकल ग्रेजुएट्स हु आर अपियरिंग फॉर द एमसीआई स्क्रीनिंग एग्जाम और एफएमजी एग्जाम बिकॉज एमसीआई इज नो लॉन्गर एग्जिस्टिंग। सो वी नो दैट बाई 2023 इट विल बी रिप्लेस्ड बाई नेक्स्ट एग्जाम। So we have to start thinking in studying in a clinical manner. So DAMS has now launched on eMedicos app live and recorded courses on eMedicos app. There's a master plan which is recorded and ultimate live course which is live. So let's see if his parents are around. सर दिस इज माय मॉम। नमस्ते थैंक एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस आंटी, आपके बच्चा एमसीआई उसका एफएमजी पास हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। थैंक यू सर। अच्छा अच्छा फीलिंग आ रहा होगा अभी तो, ओह अच्छा लग रहा है ना। बहुत बढ़िया। अब आगे बच्चे ने क्या प्लान किया आगे के लिए, अब आगे क्या करना है, आगे अब वो तो ये प्लान तो क्या हो कर गया, रहा अब आगे क्या सोचना है। है, एमडी करने वाला है वो। बहुत बढ़िया। अब अगला इंटरव्यू आंटी हम जब तब लेंगे जब ये एमडी के अंदर सीट निकालेगा ना, तब हम Yes. इंटरव्यू लेंगे और आपको भी बुलाएंगे दोबारा। अंकल नमस्ते। Hand. नमस्ते अंकल, कांग्रेचुलेशंस अंकल, कांग्रेचुलेशंस, थैंक यू सर, बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। हाँ जी, थैंक यू सर। हाँ बहुत। अंकल बच्चे के बारे में कुछ एक लाइन बोल दीजिए बच्चे के लिए। ध्यान के लिए देने, बट पेरेंट्स आर वेरी इमोशनल, रोना रोना आता है उसको। आई नो, बट अंकल ये बहुत बड़ा मोमेंट है, बच्चे का एमसीए का एग्जाम निकल गया है और अब ये यहाँ पे अब सब कुछ कर पाएगा आगे की, आगे अपना प्लान भी कर पाएगा और मुझे ऐसा लगता है आने वाले टाइम में एमडी का भी अच्छा सीट निकालेगा, है ना। उसमें हम एक फिर इंटरव्यू लेंगे, उसमें अंकल आपको फिर बुलाएंगे। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू एंड बच्चे बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम द एंटायर टैम टीम्स डैम्स थैंक एंड यू द सर, थैंक ऑल टीचर्स आर वेरी प्राउड ऑफ यू। गॉड ब्लेस यू बेटा, यू सर, थैंक गॉड यू ब्लेस यू, सो मच सर, बाय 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 बेटा, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू।